बारिश आ रही है। बारिश आ रही है, चल छत पे जाके डांस वीडियो बनाते हैं। एक मिनट रेखा, मैं सुसु कर रहा हूँ, बारिश में ना ज्यादा आता है। चल बालकनी में बैठ के कॉफी और बुक के साथ स्टोरी नहीं डाली तो क्या किया। बुक एंड कॉफी आर माई बेस्टीज व्हाइल रेनिंग। इसको पढ़ तो ले। पढ़ती नहीं मैं, ये तो स्टोरी के लिए थी। और ये देख मग भी खाली है। चल पूजा, मैं जा रही हूँ। बारिश में स्कूटी ध्यान से चलाइयो। ध्यान से ही चलाऊंगी। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि रेखा नाम की लड़की स्कूटी पे अपने घर जा रही थी। बारिश में उसका मेकअप धुलने से हुई 14 लड़कों की मौत।